सब्सक्राइब कीजिए क्रिएटिव इंडियंस चैनल को और बेल आइकन को दबाएं मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हे गाइस, दिस इज अभिषेक बैक विद अनदर वीडियो। और आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने जा रहे हैं हमारे नए गेमिंग कीबोर्ड का, जो बैकग्राउंड में रखा है ये वाला। तो इस वीडियो में आप उसी के अनबॉक्सिंग, रिव्यू एंड गेमिंग टेस्ट देखने वाले हो कि गेमिंग हम उसके ऊपर कितना अच्छे से गेमिंग कर सकते हैं। और मैंने थोड़ा उसके ऊपर गेम्स वगैरह भी खेला है, आपको इस वीडियो में सब कुछ देखने मिल जाएगा। बाय द वे, ये कीबोर्ड है हमारा RGB कीबोर्ड। इसके पहले मैं यूज़ करता था एक नॉर्मल सा ऑफिस कीबोर्ड जो था लॉजिटेक K120, और इसके ऊपर शिफ्ट होने के बाद मेरा एक्सपीरियंस कैसा था वो मैं आज आपको इस वीडियो में शेयर करके दिखाऊंगा कि मतलब एग्जैक्टली आपको गेमिंग कीबोर्ड में फीलिंग क्या मिलता है। और ये मैकेनिकल फीलिंग वाला कीबोर्ड है, तो यार मज़ा बहुत आने वाला है। तो इस वीडियो को पहले से आखिर तक देखते रहना। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को। 200 सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं, तो चलो यार वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज, ये रहा हमारा टेक्कॉम का, ये देख लो, टेक्कॉम रेनबो 999 USB कीबोर्ड। और यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है लाइक इजी USB कनेक्शन, टेक्टाइल की टच एंड compatible विथ विंडोज 10, 9, 8, 7 एंड विस्टा। ओके, मतलब XP नहीं चलेगा ना। सो यहाँ पर लिखा हुआ है USB कीबोर्ड एंड यहाँ पर उनकी वेबसाइट दी गई है। यहाँ पर भी लिखा है USB कीबोर्ड। पीछे की साइड यहाँ पर कुछ ये लिखा है USB कनेक्शन, टेक्टाइल की टच, स्पिल रेजिस्टेंट, मतलब पानी अगर इसके ऊपर गलती से थोड़ा स्पिल हो गया, लाइक पूरा पानी में से डुबा के नहीं निकालना है, डुबे कर एकदम, अगर थोड़ा पानी गिर गया तो होगा नहीं कुछ। एंड LED इंडिकेटर, 2 नंबर लॉक, स्क्रॉल लॉक एंड कैप्स लॉक। ओके, तो ये बटन अगर हमने दबाए तो हमारा जो LED इंडिकेटर है वो एक्टिवेट हो जाता है। सो मतलब ये यहाँ के LED इंडिकेटर बता रहे भाई, वो ये वाला। तो जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसे पैकिंग में आएगा, सो इसको निकाल लेते हैं एंड बॉक्स को बोलो साइड में, क्योंकि बॉक्स का कुछ काम है ही नहीं है कि नहीं, बॉक्स का कुछ काम नहीं है। ओके, सो निकाल देता हूँ मैं इस कीबोर्ड को बाहर। ये क्या लग रहा है भाई, कीबोर्ड को सीधा करने दो पहले। और बाय द वे, इसकी की कैप्स जो वो निकल सकती है, रिमूवेबल है, आप निकाल के वापस लगा सकते हो। यहाँ से कुछ ऐसे ऐसे निकल जाती है और वापस भी लग जाती है। तो कुछ ऐसा है हमारा कीबोर्ड। मैं आपको ढंग से दिखाता हूँ। तो ये हमारा कुछ ऐसा कीबोर्ड विच इज़ लुकिंग डैम गुड। तो केबल देख लेते हैं। केबल भी क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी है। एंड ये हमारा USB केबल, जिसको एक अच्छा सा टिपिकल सा गेमिंग वाला डिज़ाइन दे रखा है, जो देखने में बहुत स्वीट सा लग रहा है, बहुत मस्त सा लग रहा है। स्वीट तो नहीं, मतलब कूल सा लग रहा है। एंड ऑटो फोकस कर लिया मेरे, मतलब फ़ोन ने फोकस कर लिया। तो ये हमारी लंबी केबल, लेट्स सी कि कितनी लंबी है ये। आई गेस 2 मीटर लंबी होगी, क्योंकि वो एक स्टैंडर्ड साइज है। 1.5 मीटर लंबी है, विच इज़ नॉट बैड। 1.5 या फिर 1.2 या नहीं, 1.5 मीटर है। 1.5 मीटर लंबी केबल है, तो मेरे को पता है। हाँ, 1.5 मीटर लंबी केबल है, जो डिसेंट होती है। और इतना ही चाहिए होता है, ना तो यार केबल इधर उधर हो जाता है पूरा। तो अभी मैं इसको कनेक्ट करता हूँ मेरे कंप्यूटर से। ओके, फिर देखते हैं हम थोड़े से B-roll शॉट्स। सो गाइज, कनेक्ट हो गया हमारा कीबोर्ड, विच इज़ लुकिंग वेरी गुड। एंड ये हमारा स्क्रॉल लॉक जो है, अगर हम क्लिक करें तो ये ऑन एंड ऑफ होता है। एंड ये हमारी लाइट्स इधर दी गई है, जो है कैप्स लॉक के लिए, एक है नंबर लॉक के लिए, जो ये वाली है फर्स्ट वाली। एंड एक है स्क्रॉल लॉक के लिए, जो है ये वाली, जिससे हमारे RGB एक्टिवेट होती है, जो बहुत ज़्यादा मस्त दिखती है। इसके पीछे से थोड़ी अगर हम बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो पूरा प्लास्टिक बिल्ड है, बाय द वे आपको बता दूं मैं, और थोड़ा प्रीमियम सा फील आता है लेकिन। और यहाँ पर हमारे स्टैंड्स,
स्टैंड खोले तो एक अच्छा हम गेमिंग के टाइप पे एक्चुअली ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि आपको ऐसे टाइपिंग नहीं करना पड़ता, ऐसे होता है तो थोड़ा कंफर्टेबल होता है। केबल तो खैर मैं बाद में कर लूँगा सही। तो अभी थोड़ा बी रोल शॉट एंजॉय करो। I'm sorry but don't wanna talk. I need a moment before I go. So guys, now I am playing GTA Vice City on my computer. So चलो देखते हैं कि कैसा है इसका गेमिंग एक्सपीरियंस। पहले आप देख लो कि ये रहा हमारा RGB, जो बहुत ज़्यादा स्वीट लग रहा है, मस्त लग रहा है एकदम। और इसको आप स्क्रॉल लॉक बटन से ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। देख लो, रेड, ग्रीन एंड ब्लू RGB। सो इसको ऑन करता हूँ और मैं अभी जो मेरा माइक्रोफोन है वो रख देता हूँ बिल्कुल कीबोर्ड के करीब। अनकंफर्टेबल पोजीशन में बैठा हुआ भी शूट करना है। और प्लस वायर जो है माइक का वो बीच में आ रहा है। आई कैन प्ले लाइक प्रॉपरली, बट हाँ आपको कीज़ का आवाज़ तो आ ही रहा होगा। और टेक्टाइल एंड आई पोस्टेड। सो गाइस, कैसा लगा आपको गेमिंग एक्सपीरियंस बताओ यार। मेरे को तो टाइम पास करने का टाइम पास खेल रहा हूँ मैं। ये देखो, ये 0 से मार सकते हो आप, तो 0 से मारते हैं। चलना भाई, इधर आना। अरे इधर भाई अरे रुकना, तो रुकना किधर जा रहा है? अबे वेट, हे वेट। ओह मार दिया वे। ओह लेट्स कलेक्ट द कैश। और मैं बोलूँगा काफ़ी रिस्पॉन्सिव सा है हमारा कीबोर्ड। क्या हो रहा है ये? क्या हो रहा है? अरे मैंने एंटर नहीं क्लिक किया यार, बहुत बार होता है मेरे साथ। और अभी तो मेरे को एक्चुअली मैं अनकंफर्टेबल से पोजीशन में बैठा हूँ। और आपको एकदम लाउड आवाज़ आ रहा हो तो मैं एम्पलीफाई करने वाला भी आवाज़ को। तो गाइस, कैसा लगा आपको इसका गेमिंग एक्सपीरियंस मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। और आपने आवाज़ तो सुन लिया है, और एक बार मैं आपको गेम क्विट करके दिखा देता हूँ। बाय द वे, दिस इज़ माय 4K मॉनिटर।